अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मेरा नाम है इरफान अहमद और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम रिपेयर करने वाले हैं एक डिस्प्ले को। ये डिस्प्ले आर्डिनो प्रोजेक्ट में बहुत ही ज्यादा यूज होता है और इस डिस्प्ले का नाम है SSD1106 और ये ब्लू टिक्स वाला डिस्प्ले है। दोस्तों, इस डिस्प्ले का एक हफ्ता भी मेरे साथ नहीं हो चुका, लेकिन ये फिर खराब हुआ तो हम भी छोड़ने वाले नहीं है। आज ही हम इसको रिपेयर करेंगे। तो चलिए दोस्तों, स्टार्ट करते हैं इसको रिपेयर करना। लेकिन इससे पहले आप देख ले कि ये काम करता है या नहीं। ये इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ क्योंकि ये डिस्प्ले शॉर्ट हो चुका है। तो जब हम इसको आर्डिनो से कनेक्ट करते हैं तो मुकम्मल आर्डिनो को ये बंद कर देता है। अगर इसका हल वक्त पर ना निकाले तो हमारा आर्डिनो भी इससे खराब हो सकता है। तो यहाँ पर दोस्तों आप देख ले, मैंने डिस्प्ले के साथ कुछ जंपर वायर लगाए हैं मेल टू फीमेल। तो अब दोस्तों हम इसका कनेक्शन आर्डिनो से कुछ इस तरह से करेंगे। इसका नेगेटिव और पॉजिटिव वायर हम आर्डिनो के 5 वोल्ट पावर लाइन पर कनेक्ट करेंगे और इस डिस्प्ले के सिग्नल पिन हम एनालॉग 4 पिन पर और एनालॉग 5 पिन पर हम ये दोनों ही कनेक्ट करेंगे। तो इस आर्डिनो को मैंने पहले से ही कोडिंग किया है। तो अब मैं इसको पावर देता हूँ और आप देखिए। तो आर्डिनो के साथ मैंने केबल का बी टाइप लगाया और केबल के ए टाइप के साथ मैंने एक USB जैक लगाया और अब मैं इसको अपने मोबाइल से ऑपरेट कर रहा हूँ। तो दोस्तों आप यहाँ पर देख ले, ये नीचे जो दो वायर आप देख रहे हैं ये डिस्प्ले के VCC और ग्राउंड है। लेकिन जब मैं इसको आर्डिनो से कनेक्ट कर रहा हूँ तो आर्डिनो मुकम्मल बंद हो जाता है। आप देख ले, तो डिस्प्ले तो पहले से काम नहीं करता, मगर मैं इसको जब आर्डिनो से पावर देता हूँ तो फिर आर्डिनो को भी ऑफ कर देता है। अगर हमने ज्यादा देर तक कुछ इस तरह से काम किया तो फिर हमारे आर्डिनो का माइक्रो कंट्रोलर भी खराब हो सकता है। तो दोस्तों इस डिस्प्ले का ये तस्वीर देख ले। अगर आपके पास भी ये डिस्प्ले कुछ इस तरह का इंटरफेस शो करे तो ये आम बात है दोस्तों, ये लाइब्रेरी का प्रॉब्लम होता है। लेकिन जो शॉर्टेज का मसला होता है वो इसके पीछे कंपोनेंट का मसला होता है। यहाँ पर एक 3.3 वोल्ट रेगुलेटर लगा हुआ है। या तो दोस्तों ये खराब है ये रेगुलेटर, तो अगर फिर भी ये ठीक निकला तो फिर इसके साथ एक कैपेसिटर लगा हुआ है 10 नैनोफैराड का। ये कैपेसिटर खराब हो सकता है, ये शॉर्ट हो सकता है। तो अब हम देखेंगे कि इस दोनों में क्या खराब हो सकता है। तो यहाँ पर हम इसको चेक करने वाले हैं मल्टीमीटर से। तो मैंने मल्टीमीटर को कंटिन्यूटी टेस्टर पर सेट किया। आप देख ले, इसका कंटिन्यूटी बिल्कुल सही से काम कर रहा है। पहले तो आप इसका VCC और ग्राउंड पेन देख ले, ये आपस में शॉर्ट है, इसलिए हमारा माइक्रो कंट्रोलर बंद होता था। तो पहले दोस्तों हम यहाँ पर कैपेसिटर को चेक करेंगे। तो अगर दोनों शॉर्ट निकले तो हम इसमें एक PCB से निकालेंगे तो दूसरे का फिर पता चलेगा। तो यहाँ पर आप देख ले, मल्टीमीटर भी ये कैपेसिटर शॉर्ट दिखा रहा है। तो अब हम रेगुलेटर को चेक करेंगे कि ये शॉर्ट है या नहीं। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख ले, ये भी शॉर्ट हो चुका है। तो इन दोनों में या तो कैपेसिटर खराब हो चुका है या ये रेगुलेटर। तो अब हम ऐसा करेंगे कि रेगुलेटर हम इस डिस्प्ले से निकालेंगे क्योंकि रेगुलेटर थोड़ा बड़ा है और ये आसानी से भी निकल जाएगा और साथ में इसका चेकिंग भी आसान होता है कंटिन्यूटी टेस्टर पर क्योंकि ये थोड़ा बड़ा है। तो अब हम इस हीट गन से इस रेगुलेटर को निकालेंगे। तो आपने थोड़ा सा एहतियात से इसको निकालना है इस PCB से। अगर आप ये रेगुलेटर इस PCB से नहीं निकलवा सकते तो फिर ये PCB किसी मिस्त्री के पास ले जाओ, ये रेगुलेटर फिर इसको आसानी से निकालेगा इस PCB से। तो यहाँ पर दोस्तों हमने रेगुलेटर को भी निकाला और साथ में PCB को भी क्लीन किया। तो यहाँ पर दोस्तों दूसरी बात, आपने थोड़ा सा एहतियात करना है। अगर आपके पास हीट गन है तो इसका हीट थोड़ा कम रखे क्योंकि ये डिस्प्ले फिर खराब भी हो सकता है। मुकम्मल डिस्प्ले खराब नहीं होता, इसका सिर्फ लिक्विड डिस्प्ले खराब होता है। जो पैटर्न बना रहा है वो डिस्प्ले खराब हो सकता है, इसमें क्रैक आ जाते हैं हीट की वजह से और फिर ये काम नहीं करता। तो ये रहा दोस्तों, ये हमारा रेगुलेटर है। तो अब हम इसको चेक करेंगे। तो अब हमारा रेगुलेटर भी निकल चुका है और इसको मैंने PCB के साथ रखा भी है। तो पहले हम VCC और ग्राउंड को चेक करेंगे डिस्प्ले के और देखेंगे कि इसका मसला हल हो चुका है या नहीं। तो यहाँ पर दोस्तों आप देख ले, ये मुकम्मल सही हो चुके हैं ये दोनों टर्मिनल VCC और ग्राउंड। पहले ये आपस में टच थे और अब नहीं। अब इसके बाद हम सैंपल कैपेसिटर को चेक करेंगे। ये 10 नैनोफैराड का कैपेसिटर है और ये भी बिल्कुल ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पर दोस्तों मैंने कैपेसिटर के साथ साथ रेगुलेटर की कनेक्टेड टर्मिनल भी चेक किए, रेगुलेटर को लगाने के लिए होते हैं। तो अब यहाँ पर दोस्तों देखे PCB तो मुकम्मल ठीक है। तो अब हम चेक करने वाले हैं इस रेगुलेटर को। अब दोस्तों इस रेगुलेटर का नाम है SEX2K, यानी 662 के इसका नंबर है और ये 3.3 वोल्ट रेगुलेटर है। ये आउटपुट
इनपुट में 3.3 वोल्ट निकालता है। तो इसका मैंने पहले से डायग्राम बनाया है ताकि आपको मैं सही से आपको समझा सकूं। तो अब दोस्तों इस छोटे रेगुलेटर को चेक करने के लिए हमें 2 और 3 पेन को कंटिन्यूटी टेस्टर पर चेक करना होगा। तो यहाँ पर दोस्तों आप देख ले ये कंटिन्यूटी टेस्टर बिल्कुल ही खराब दिखा रहा है ये दोनों पेन। अब हम दोस्तों 1 और 2 पेन को चेक करेंगे। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख ले ये भी कंटिन्यूटी टेस्टर खराब दिखा रहा है, ये मुकम्मल ही खराब हो चुका है। इस पर वोल्टेज हद से ज्यादा हो चुका है तो फिर ये खराब हो सकता है। दोस्तों इस रेगुलेटर आईसी का इनपुट वोल्टेज है 3.7 वोल्ट से लेकर 6 वोल्ट तक होता है। अगर इससे इस पर वोल्टेज ज्यादा हो जाए तो फिर ये रेगुलेटर आईसी खराब होता है। तो दोस्तों ये रेगुलेटर आईसी तो मैंने फिलहाल दुकानों में देखा मगर ये एसएमडी रेगुलेटर आईसी मुझे नहीं मिला। तो फिलहाल दोस्तों ये आईसी मुझे हाथ में ना आया। तो अगर ये आईसी हमें कहीं मिल जाए तो मैं इस पर भी वीडियो बनाऊंगा और उस आईसी को हम पीसीबी में फिट करेंगे और फिर एलसीडी को भी आपके सामने लगाकर आपको दिखाएंगे। तो दोस्तों हमारा वीडियो यहाँ तक था। तो अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो प्लीज वीडियो को लाइक और हमारा चैनल सब्सक्राइब कर दे और साथ में बेल आइकन को भी दबाए ताकि हमारे हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंच जाए। तो दोस्तों इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे नेक्स्ट नए टॉपिक के साथ। तो तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।